तो चलिए इसे फिर से एक बार टेस्ट करते हैं। मैंने वॉश करने के बाद भी प्रॉब्लम वही का वहीं रह गया। दोस्तों शायद आप बोर हो रहे होंगे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है, तो इस वीडियो को मैं 2-3 पार्ट में पब्लिश करूँगा। पूरा वीडियो आप लोग देखिए। अब मैं क्या करूँगा, चेक करूँगा कि प्रॉब्लम कहाँ से हो रहा है। इसको एक बार चेक करना पड़ेगा। वोल्टेज ओके है इसका। चलिए कंटिन्यूटी रेंज में डालने के बाद एक लेग को मैं जो ब्लैक वाला पॉइंट है इसको मैं ग्राउंड में रखता हूँ और रेड वाला पॉइंट के थ्रू मैं टेस्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि कहाँ पे शॉर्ट है कि नहीं है। ये मेन मॉस्फेट है। मेन मॉस्फेट ग्राउंड से कनेक्टेड नहीं रहता और ये सपोर्टिंग मॉस्फेट है। इसका सोर्स ग्राउंड के साथ कनेक्टेड रहता है। सिर्फ सोर्स कनेक्ट रहेगा और मेन मॉस्फेट ग्राउंड के साथ कनेक्ट नहीं रहेगा। ओके, बिहार एम सेक्शन ओके है। यहाँ पे कुछ बीप साउंड आ रहा है। एक सपोर्टिंग मॉस्फेट का बीप साउंड आ रहा है, लेकिन वैल्यू बता रहा है कि शॉर्ट नहीं है। अगर शॉर्ट होगा तो होता तो ये 5 वोल्ट से 5 ओम से कम शो होता। ये दोनों सपोर्टिंग मॉस्फेट सोर्स और ग्राउंड के बीच सॉरी सोर्स और इसके बीच बीप साउंड दे रहा है। लेकिन जो मेन मॉस्फेट है ये ओके बता रहा है। तो यहाँ पे बीप साउंड क्यों आ रहा है पता नहीं। इसको निकल के देखना होगा कि शॉर्ट कहाँ से हो रहा है। चलिए मैं दूसरे साइड चेक कर लेता हूँ।
दोस्तों ये जो मॉस्फेट है यहाँ पे बीप साउंड आ रहा है, लेकिन वैल्यू बता रहा है 16, ग्राउंड के साथ वैल्यू बता रहा है 0। 0 क्यों बता रहा है? क्योंकि ये सोर्स है और ये सपोर्टिंग मॉस्फेट है, सपोर्टिंग मॉस्फेट साथ ये 0 बता रहा है। लेकिन तो दोस्तों दोनों मॉस्फेट है, दो मॉस्फेट यहाँ पे बीप साउंड दे रहा है। यही वाला एक मॉस्फेट और वहाँ पे एक मॉस्फेट। तो क्या करना पड़ेगा, ये दो मॉस्फेट को निकाल के देखना पड़ेगा कि शॉर्ट है कि नहीं है।